तुम नहीं जानते, पूरे जहान की किताबें इकट्ठी कर लो चाहे तो भी मुकाबला नहीं कर सकते। हमारे पास कुरान है निकोला, इसीलिए हमारे तीरों का हदफ भी एक ही होता है। हमारा जिक्र भी एक है, फिक्र भी एक है। यही वजह है कि हम नाकाबिले शिकस्त होते हैं। लेकिन तुम तो हार चुके हो उस्मान। हार चुके हो। जो मौत को शहादत समझते हैं उन्हें शिकस्त नहीं होती निकोला। हम लोगों की राह फतह और हमारा नाम फातेह है। क्या लगा था तुम्हें इस तरह गले में घुसकर आखिर क्या हासिल कर लोगे तुम? क्या हासिल कर पाए तुम? शिकस्त। शिकस्त तो तुम्हें होगी।